नमस्कार। Hey guys, my name is Sapna and my name is Naveen and we are your yoga teachers for today. So we are here in our journey to make you more rich. You must be thinking, rich, right, Naveen? Yeah. So have you ever heard this quote, the most famous quote which you have always listened this from, like your seniors, from teachers, from our parents, that is health is wealth. So by making your body fit, by getting healthier, you get rich. So I proved my point, I guess, right? So yeah, so let's begin. So for our yoga class, we need like few things. We need a yoga mat laid out like that, like this. And you can go barefoot or you can wear socks, because we'll be wearing socks in this. And when we are going to do basic exercises, sushum vyayam jisko bolte hain yoga ke andar, aap uske andar shoes bhi pehen sakte hain. और बेसिक सिर्फ सूक्ष्म व्यायाम है, उसके बाद आप अपने शूज निकाल देंगे और जैसे भी आपको अच्छा लगे आप वैसे जा सकते हैं, सॉक्स और विदाउट सॉक्स। एंड अदर थिंग इज दैट इफ यू नीड लाइक सम रैंडम ऑप्शनल स्टफ, इफ यू नीड अ थाल यू कैन टेक अ थाल, और इफ यू वांट टू हैव सम वाटर यू कैन हैव सम वाटर, टेक अ सिप ऑफ इट। एंड so let's not further waste any more minute, let's begin with our class. So we'll start with some sushma vyayam, basic exercises. So Naveen is going to do demonstrate the, and I'll be explaining. So let's start with the neck, go left, swaas bharte hue jayenge, then swaas chhodte hue center, and then towards your right, again swaas bharte hue towards your left, then swaas chhodte hue towards your right. Iske baad aap apne swaas bharte hue gardan ko piche leke jayenge, phir swaas ko chhodte hue gardan ko aage leke aayenge. When you come front, exhale. Yes, then breathing, go back again, then exhale again, go front. कोशिश करें अपनी चिन को अपने चेस्ट के लगाने का, परफेक्ट। देन रिलैक्स, अब रोटेट करेंगे हम टुवर्ड्स आवर लेफ्ट, लेफ्ट की तरफ गर्दन को घुमाते हुए जाएंगे, जब पीछे जाएंगे तो श्वास को भरेंगे, जब आगे लेके आएंगे गर्दन को तो श्वास को छोड़ेंगे। सो व्हेन यू गो बैक, इनहेल, गो फ्रंट, एक्सहेल, बैक, इनहेल अगेन, फ्रंट, एक्सहेल, रिलैक्स। नाउ टुवर्ड्स योर राइट, पीछे जाते हुए सेम प्रोसीजर, यू हैव टू इनहेल व्हाइल गोइंग बैक एंड एक्सहेल व्हेन यू कमिंग इन फ्रंट, परफेक्ट। वन मोर राउंड नवीन, यस यस, रिलैक्स। अब बिल्कुल आगे आके रुक जाए, अब गर्दन को बीच में ले आए। नाउ सम फॉर शोल्डर, अपने शोल्डर्स को रोटेट करें अच्छे से, पूरा हाथों को हल्का सा मुड़ने दें और पूरा शोल्डर्स को रोटेट करें। ये जो आपका शोल्डर्स है पूरा रोटेट होना चाहिए, पूरा, जब आप आगे जाएं तो पूरा अंदर यहाँ पे होना चाहिए और पीछे जाते हुए पूरा स्ट्रेच, परफेक्ट। नाउ टुवर्ड्स योर फ्रंट, ये है हमारा सूक्ष्म व्यायाम जो करते हैं शुरू में बॉडी को, लेट्स जस्ट टू गेट वार्म अप अ लिटिल। सो रिलैक्स नाउ, नाउ सम ट्विस्ट, ट्विस्टिंग फ्रॉम योर वेस्ट, वी आर नॉट गोइंग टू डू दिस, वी आर गोइंग टू डू दिस, अ लिटिल डांस मूव इन दिस, थोड़ा सा इम्प्रोवाइज करें, नवीन इज नॉट वेरी गुड एट इट आई नो, so that's why I'm showing you this to you. Towards your left guys, yes, salsa moment, a little salsa, a little dance. Now towards your right, aise na karke taki yahan pe pura, fir aapka pura torso joint ke andar pura aapko, you'll feel the stretch. Now something for legs, ab legs ko ab half fold karenge, you have to fold it like this and then to your chest and jump a little with it, with left then right, left then right, yes, perfect, yes, a jump, yes, nice. Now start kicking with it Naveen, one fold then one kick, yeah, yeah, yeah. You can try this, right, perfect. Now relax, now we'll start doing some yoga now. अब आप अपने मैट पे आ जाए नवीन, सूर्य नमस्कार के लिए। यस,
अब सब लोग रेडी हो जाएं फॉर सूर्य नमस्कार. आप अपने मैट के फ्रंट में आ जाएं. यस, सो वी गो विद द पोजीशंस. पूरा श्वास भरते हुए गो वन. Then two. Yes. Inhale. Three. Exhale. जब नीचे जाएंगे पूरा exhale करेंगे और कोशिश करेंगे अपना forehead अपने knees को लगाने के लिए. Yes. Then four. Inhale again. Left leg को fold करते हुए पिछले right leg को उठाते हुए जमीन पे ना लगे कोशिश करें. And then पूरा stretch करें और आसमान की तरफ देखने की कोशिश करें. Five. Exhale. Yes. अब इसमें सांस छोड़ते हुए यू हैव टू मेक अ माउंट पोज. इसको कहते हैं पर्वत आसना. एंड मेक श्योर इसके अंदर वी हैव टू लेट यू नो हमारा पूरा हील जमीन पे रहे और दूसरा आपका हैंड आगे अंदर से दबा रहे. राइट, सो नेक्स्ट इज सिक्स. अष्टांग नमस्कार. इसके अंदर क्या होता है, अष्टांग नमस्कार से इसलिए बोला जाता है कि आपके आठ अंग जमीन पे होते हैं. आपका चिन, आपका चेस्ट, आपके दोनों हाथ, आपके नीज और आपके टोज. परफेक्ट. यस, इसको करने के बाद करेंगे सेवन. इनहेल अगेन. आसमान की तरफ देखने की कोशिश करेंगे जितना ऊपर देख सकते हैं. सांस को अपनी कोहनियों को सीधा कर देंगे. यस, एट. एक्सहेल अगेन, माउंट पोजीशन. सांस को छोड़ते हुए अपने शोल्डर से अंदर अपनी बॉडी को अंदर पुश करते हुए. परफेक्ट. नाउ नाइन. इनहेल. यस, परफेक्ट. इसको गर्दन को ऊपर स्ट्रेच करेंगे जितना कर सकते हैं विद द राइट लेग इन फ्रंट. टेन. एक्सहेल. वेरी गुड. फिर से फोरहेड लगाने की कोशिश करेंगे नी पे. परफेक्ट. देन इलेवन. इनहेल जितना पीछे बैक आउट कर सकते हैं. लुक एट नवीन. सो यू हैव टू डू ट्राई टू डू दिस. ट्वेल्थ. ओम. कोशिश करें हमेशा फर्स्ट में और ट्वेल्थ पोजिशन में ओम बोलने की. आपके ओम के अंदर पूरे आपके हाथ बिल्कुल स्ट्रेट राइट फ्रंट ऑफ योर चेस्ट और बारहवीं पोजीशन में भी बिल्कुल चेस्ट के सामने पूरा सीधा इस तरीके से मेंटेन करें. और ओम का बहुत ही गहरा महत्व है इसके अंदर. एक बार फिर से करेंगे. वन. ओम. टू. इनहेल. थ्री. एक्सहेल. आगे फ्रंट में जाते हुए. परफेक्ट. फोर. इनहेल विद द लेफ्ट लेग इन फ्रंट. Five. Exhale. Six. Inhale. Yes. Ashtang Namaskar. Seven. Inhale again. Perfect. Eight. Exhale. Nine. Inhale. फिर से पूरा आर्च करेंगे, पूरा बॉडी को खींचेंगे. 11. Exhale. 11. Inhale. एंड ओम. तो ये था हमारा सूर्य नमस्कार आपको डेली फिट बनाने के लिए. बट ये करने से ही होगा. यू हैव टू ट्राई टू डू इट विद अस. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. आप हमारे साथ इसको करें. तो अब इसके दो फॉलो अप सेशन मैं भी करती हूँ. टू राउंड्स ऑफ सूर्य नमस्कार आई विल बी डूइंग इट. टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन एट नाइन टेन इलेवन ट्वेल्व. वन वन टू थ्री Four, five,
सिक्स सेवन एट नाइन टेन इलेवन ट्वेल्व। बहुत बढ़िया। तो ये हमने सूर्य नमस्कार की दो आवृत्तियाँ सपनाने करके दिखाई, दो बार मैंने किया, आप हमारे साथ ऐसे चार बार कर सकते हैं, छः बार, आठ, दस बार भी कर सकते हैं। और नेक्स्ट हम अब थोड़ा सा वार्म अप के बाद कुछ आसनाज करेंगे, और सबसे पहले हम लेटने वाले आसन करेंगे। नवीन, वन मोर थिंग, यू हैव टू टाई योर हेयर टाइट, आई फॉरगेट दैट। गुड, ध्यान रखें अपना, अच्छे से अपने बालों को बांध लें ताकि लेट जाएंगे। वहां से साउंड नहीं आ रही, इसलिए यहां से ज्यादा रहेगा, अच्छा रहेगा, ठीक है। चलिए, बहुत बढ़िया। गहरे लंबे सांस लेंगे, धीरे धीरे छोड़ेंगे, खूब लंबे गहरे सांस लेंगे और बिल्कुल आराम आराम से छोड़ेंगे। बहुत बढ़िया। जितने लंबे गहरे सांस आप लेंगे, जितना अच्छे से आप इनहेल और एक्सहेल करेंगे, उतना ही ज़्यादा बेनिफिशियल है, आपके लंग्स की कैपेसिटी बढ़ेगी, आपका रेस्पिरेटरी सिस्टम अच्छा होगा। चलिए अब हम कुछ आसन करते हैं। तो सबसे पहले हम अपने दोनों हाथों को आपस में ग्रिप करेंगे, दोनों पैरों को मिला लेंगे और श्वास भरते हुए दोनों हाथों को पीछे की तरफ लेके जाएंगे। वेरी गुड। पैरों को नीचे की तरफ, बहुत बढ़िया। खूब दोनों तरफ स्ट्रेच करेंगे अच्छे से। ये है हमारा नाड़ी तान आसन, जिसमें हमारे शरीर में जो 72,000 नाड़ियाँ हैं वो सारी ठीक हो जाती हैं। रिलैक्स करेंगे एक बार। एक बार फिर से करेंगे इसको, दोनों हाथ एक बार ध्यान से देख लें, दोनों हाथों को आपस में ग्रिप करेंगे और श्वास भरते हुए और दोनों हाथों को पीछे की तरफ लेके जाएंगे, पैर नीचे की तरफ। वेरी गुड। खूब खींचिए अच्छे से और अब की बार पेट को भी अंदर खींच लेंगे। क्लास हमारी 6:30 बजे होगी आज के। बहुत बढ़िया, रिलैक्स। चलिए नेक्स्ट करेंगे हम उत्तान पादासन। दोनों पैरों को 30 डिग्री पे उठाना है। वेरी गुड। दोनों पैर आपके 30 डिग्री पे रहेंगे, ग्राउंड से 30 डिग्री का एंगल बनाएंगे, थोड़ी देर के लिए होल्ड करेंगे। बहुत बढ़िया, वेरी गुड, रिलैक्स। रिलैक्स करेंगे। नेक्स्ट एक बार फिर से इसी का अभ्यास करेंगे, दोनों पैरों को श्वास भरते हुए धीरे धीरे 30 डिग्री पे उठाएंगे और 10 सेकंड के लिए होल्ड करेंगे। 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1। वेरी गुड। धीरे धीरे नीचे ले आएंगे। बहुत बढ़िया। वेरी गुड। जब भी आप योग अभ्यास करें तो मुस्कुराते रहें, और जैसा आप फेस रखेंगे योग अभ्यास करते हुए वैसा ही आपका फेस चेंज हो जाएगा उसी अकॉर्डिंग। तो इसलिए स्माइलिंग फेस रखें जब भी आप योग अभ्यास करें, तो आप मुस्कुराते हुए। अब की बार करेंगे हम अर्धहल आसन। दोनों पैरों को 90 डिग्री पे उठाना है, धीरे धीरे श्वास भरते हुए 90 डिग्री तक लेके जाएंगे। वेरी गुड, बहुत बढ़िया। बिल्कुल आराम, सहज और सरल तरीके से हमें योग करना होता है। जब भी हम योग अभ्यास करें, किसी भी आसन में हम जब जाते हैं, तो बिल्कुल आराम आराम से हम अपनी मूवमेंट करते हैं। जितना स्लो मोशन में जितने अच्छे से आप करोगे, उतना अच्छे से कर पाओगे। वेरी गुड। देखिए बिल्कुल परफेक्टली दोनों पैर बिल्कुल सीधे और ग्राउंड के साथ 90 डिग्री पे अर्धहल आसन। पेट के ऊपर बहुत अच्छा असर पड़ता है इसका, बहुत गहरा। इससे हमारी जो डाइजेस्टिव पावर स्ट्रॉन्ग हो जाती है, इससे हमारी इंटेस्टाइन क्लियर हो जाती है। अब धीरे धीरे नीचे लेके आएंगे। आज का जो हमारा
योगा का जो सेशन है ये बेसिक है, इसमें हम बेसिक से एक्सरसाइज, बेसिक से आसन और कुछ प्राणायाम कराएंगे। कल से जब हम और अलग अलग बीमारियों को लेकर और अलग अलग एडवांस आसन भी हम आपको साथ साथ कराएंगे। चलिए नेक्स्ट करेंगे भाई, हम दोनों पैरों को फोल्ड करिए और दोनों पैरों को फोल्ड करके अपने टखने अपने अच्छे से पकड़ लेंगे, एंकल होल्ड करेंगे अच्छे से और श्वास भरते हुए लोअर बैक को मैक्सिमम पर उठाना है। वेरी गुड, बहुत बढ़िया। देखिए ये एक सेतुबंध आसन है, ये सेतुबंध मतलब एक सेतु के जैसी आपकी शेप बन जाएगी। बहुत बढ़िया, ये आपकी लोअर बैक के लिए बहुत अच्छा आसन है। रिलैक्स करें, जिनको सारा दिन, जिनकी सेडेंट्री जॉब हैं, जो सारे बैठे बैठे सारा दिन बैठे बैठे जो काम करते हैं, तो धीरे धीरे क्या है कि हमारे लोअर बैक में खिंचाव पड़ने लगता है और उससे हमारी लोअर जो बैक है उसमें पेन होना शुरू हो जाता है, तो उसके लिए बहुत अच्छा आसन है। एक बार फिर से इसका अभ्यास करेंगे। वेरी गुड, बहुत बढ़िया। रिलैक्स, रिलैक्स करें। आप हमें साथ साथ फीडबैक भी दे सकते हैं, आपको अगर आवाज़ या पिक्चर में कोई दिक्कत आ रही है तो आप बता सकते हैं साथ साथ, और भी अगर किसी को किसी बीमारी से रिलेटेड या फिर कोई भी अगर कोई प्रॉब्लम है उससे रिलेटेड कुछ पूछना हो तो साथ साथ आप पूछ सकते हैं। और जैसे हम जो नेक्स्ट जो हमारी ऑनलाइन जो लाइव जो सेशन रहेंगे उनमें भी हम अच्छे से कर पाएंगे। क्या हो गया सपना, कुछ कहना चाह रहे थे? क्या हुआ? नेक्स्ट करेंगे पवन मुक्त आसन, राइट पैर को मोड़िए और श्वास निकालते हुए घुटने के साथ सिर लगाएंगे और होल्ड रखेंगे 10 सेकंड के लिए। 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10। रिलैक्स। अब दूसरे पैर से करेंगे। जब दूसरे पैर से करेंगे आप दोनों, जब भी आप इसको करेंगे तो श्वास निकालते हुए और घुटने के साथ सिर लगाएंगे, और बहुत अच्छा आसन है ये, पेट की जो एसिडिक और जो हमारी गैस्ट्रिक जो प्रॉब्लम होती है उनको ठीक रखने के लिए। रिलैक्स। चाहे तो आप अपने दोनों हाथों से अपने पैर को नीचे से भी पकड़ सकते हैं। रिलैक्स। और अब हम दोनों पैरों से करेंगे। वेरी गुड, होल्ड करेंगे अच्छे से और घुटनों के साथ सिर लगाएंगे। वेरी गुड, बहुत बढ़िया। ये पूर्ण पवन मुक्त आसन है, जो हमने पहले किया वो अर्ध पवन मुक्त आसन था, एक एक पैर से, अब की बार हमने दोनों पैरों से किया है। बहुत बढ़िया। अब यहीं से दोनों हाथों से अच्छे से अपने घुटनों को पकड़ लेंगे और रोलिंग करेंगे, ठीक है, आगे पीछे रोलिंग करेंगे। ये आपकी कमर की मसाज के लिए है। बहुत बढ़िया। आप रोज़ाना हमारे साथ जुड़ के और अपनी हेल्थ को अच्छा रख सकते हैं। इस लॉकडाउन के माहौल में अपनी सेहत को ठीक रखना सबसे ज़रूरी है, और इसकी वजह से हमें बहुत सारी दिक्कतें हो सकती हैं। वेरी गुड। अब ऐसे कैसे पेट के बल लेट जाएंगे और वेरी गुड, ये हमने कमर के बल वाले दो तीन आसन किए।